जय बागेश्वर धाम, जय बालाजी सरकार। बागेश्वर धाम भक्तों को साथ हुआ बड़ा सा अनहोनी। 50,000 भक्तों ट्रेन में यात्री करते हुए आ रहे थे बागेश्वर धाम में अर्जी लगाने के लिए और बागेश्वर धाम के बाबा के कथन सुनने के लिए और चमत्कार देखने के लिए आ रहे थे 50,000 भक्तों। उनके साथ कुछ रास्ते में दुर्घटना होने के साथ वह बागेश्वर धाम में नहीं पहुंच पाए, जो कि बागेश्वर धाम में पहुंचने के बाद वह खुशी मनाते, बागेश्वर धाम के बाबा से मिलकर काफ़ी ज़्यादा खुश होते। लेकिन रास्ता में कुछ ऐसा दुर्घटना होने के कारण, यह ट्रेन पलटने के कारण यह किसी भी भक्त के मालूम नहीं था कि ऐसा दुर्घटना होने वाला था। 50,000 लोगों भक्तों आ रहे थे खुशी खुशी बागेश्वर धाम के अर्जी लगाने के लिए। यह गाना गाते हुए, बागेश्वर धाम के भजन गाते हुए आ रहे थे बागेश्वर धाम में। वह बागेश्वर धाम के बाबा के यह चमत्कार देखने के लिए, जब बागेश्वर धाम के बाबा ने कुछ ऐसा चमत्कार किया जो कि यह ट्रेन पलटने से बच गए, जो कि बागेश्वर धाम के बाबा को कहा जाए चमत्कार ही मानते हैं, जो कि ट्रेन पलटते पलटते बच गया। जो कि यात्री करते हुए भक्त के यह अर्जी लगाए थे बागेश्वर धाम बाबा को, जो कि ट्रेन बच गए। दुर्घटना होने से यह ट्रेन बच गए। तो आप लोग के क्या राय है इस वीडियो में कमेंट कर ज़रूर बताइएगा। जो कि ड्राइवर के भी पता नहीं था कि वह ट्रेन के पटरी वह आधे रास्ता में ख़राब है, जो कि वह अचानक से ट्रेन भी इतना नज़दीक आ गया था जो कि ब्रेक लगाने के बाद भी वह ट्रेन नहीं रुक सकता था। लेकिन बागेश्वर धाम के कृपा हुआ जो कि वह ट्रेन रुक चुका है, जो कि बागेश्वर धाम के बाबा अपने भक्तों को बचा चुके हैं। जो कि आप लोग इस वीडियो को काफ़ी ज़्यादा शेयर कीजिए।